भाई ये फोर्ड की 3.2 है। इसमें प्रॉब्लम क्या है, इस गाड़ी में है ऑयल लीकेज की समस्या। वो कहाँ से मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। ये जो आपको बेल्ट दिख रहा है, बेल्ट जो कटा हुआ है, ठीक है, बेल्ट की एक धारी अंदर साइड से कट गई, ठीक है। ये कट के कहाँ गई, ऑयल सील के पीछे पीछे ऑयल सील साइड में चले गई, ठीक है। तो ये ऑयल सील को फाड़ दिया इसने। ये जो बेल्ट का एक धागा है, इसने ऐसा, हाँ ये फंस गया, ठीक है। यहाँ से इसने ऑयल सील को काट दिया, जिस वजह से आप देख सकते हो पूरा ऑयल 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 हो गया। डाउट जब होता आपल्याला हाँ डाउट होता तो